देखिए कितना घटिया तरीके से आवाज़ कर रहा है। दोस्तों देखिए ये है लॉयड स्टेलर एसी, वॉइस कमांड वाला इंडिया का सबसे बढ़िया डिजाइनर एसी। और इस एसी में सुन रहे हैं ना, आवाज़ आ रहा है। 3 महीना पहले इस एसी को खरीदे थे और देखिए 3 महीने के बाद इसका हम रिव्यू आप लोगों को दे रहे हैं, आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। सुनिए इसका आवाज़। सुन रहे हैं? देखिए आदमी एसी क्यों खरीदता है? क्योंकि उसको पंखा का शोर नहीं चाहिए, कूलर का शोर नहीं चाहिए। एसी क्या काम करता है? साइलेंट वर्क करता है। और हम एक छोटे मोटे यूट्यूबर है और एक यूट्यूबर के लिए उसको शांत वाला जगह चाहिए, शांति। और इस कंडीशन में हम वीडियो कैसे बनाएं? ये जो लॉयड कंपनी का एसी है, देखिए लिखा हुआ भी है यहाँ पे लॉयड, ए हैवेल्स ब्रांड। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ए हैवेल्स ब्रांड। तो दोस्तों पहले तो मेरे साथ धोखाधड़ी हो गया। मॉल गए खरीदने के लिए, रिलायंस डिजिटल मॉल गए थे खरीदने के लिए। वहाँ पे हम पहले इसको यूट्यूब में देखे थे, इस एसी को यूट्यूब में बता रहा था कि वॉइस कमांड वाला है। तो जब दुकान गए खरीदने के लिए, तब जो वो सेलर था वो हमको नहीं बताया कि इसका 2 मॉडल आता है। तो हम विदाउट वॉइस कमांड वाला खरीद के ले आ गए हैं। विदाउट वॉइस कमांड वाला खरीद के ले आए और बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ा इंस्टॉल के समय। इंस्टॉल करवाने के समय दोस्तों बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ा। मुझे 1 सप्ताह रुकना पड़ा, तब जाके ये एसी, बहुत रिक्वेस्ट करने के बाद रांची कॉल करना पड़ा हमको। ये जो इंस्टॉल करते हैं एसी वाले, जो इंस्टॉल करते हैं, इनके जो हेड होते हैं उन लोगों से बात करके बहुत मुश्किल से लगवाएं, क्योंकि कोई टेक्नीशियन आ ही नहीं रहा था इस एसी को इंस्टॉल करने के लिए। दोस्तों मैं अपना मन का बात थोड़ा शेयर करना चाहता हूँ। बहुत प्यार से इस एसी को खरीदे थे, सोचे थे कि नया नया कंपनी है, मतलब कंपनी तो पुराना है, नया नया डिज़ाइनर एसी है, कुछ प्रॉब्लम वगैरह नहीं होगा। बगल में दोस्तों LG का लगा है, वोल्टास का लगा है। 1-2 साल होने को है, अभी तक से जाके हम चेक किए, कोई प्रॉब्लम उस एसी में, LG के एसी में और लॉयड कंपनी के एसी में, सॉरी लॉयड बोल रहे हैं बार सॉरी, LG कंपनी के एसी में और वोल्टास कंपनी के एसी में लगे हुए हैं गाँव में, अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। तो 2-3 साल हो गया है भैया लोग को खरीदे हुए, अभी तक कोई प्रॉब्लम उन लोगों को फेस करने को नहीं मिला है। और मात्र 3 महीना हुआ है इस एसी को खरीदे हुए, और देखिए कितना गंदा तरीके से आवाज़ कर रहा है। इस कंडीशन में हम वीडियो बनाए तो बनाए कैसे? सुनिए। तो कहने का मतलब ये है, वीडियो बनाने का मेन पर्पस ये है मेरा, कि कितना घटिया कंपोनेंट इस एसी में यूज किया गया है कि मात्र 3 महीना ही हो रहा है और इसका हालत देखिए किस टाइप से आवाज़ कर रहा है। तो ये जो कंपनी है हैवेल्स ब्रांड, लॉयड स्टेलर का जो लॉयड एसी है, कहना चाहते हैं कंपनी वालों से, मतलब क्या चीज़ दे के बनाए हैं। बहुत सारे मतलब हम वीडियो बनाते हैं तो बहुत सारे भाइयों को कमेंट आता है कि भैया हम लोग का भी एसी आवाज़ कर रहा है। जो ये लोग खरीदे हैं लॉयड स्टेलर एसी, इंडिया का पहला डिज़ाइनर एसी जो खरीदे हैं हम लोग, सेम टू सेम ऐसे ही आवाज़ कर रहा है। बहुत लोग एडवाइस दे रहे हैं कि थपड़ाओ इसको, मारो, मारने से ठीक हो जाएगा। अब दोस्तों बहुत सारे लोग ये बोलेंगे कि सर्विस क्यों नहीं करवाता है, कोई प्रॉब्लम है तो सर्विस सेंटर को कॉल करो। तो दोस्तों एक बात मैं आप लोग को साफ साफ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि अभी के समय में 2024 में कोई परफेक्ट इंजीनियर नहीं आता है एसी के रिगार्डिंग काम करने को। जैसे कि देखिए अभी लॉयड स्टेलर का एसी है, लॉयड कंपनी का एसी है। आज से 10-15 साल पहले क्या होता था कि अगर आप कोई भी कंपनी का प्रोडक्ट खरीदते हैं तो कोई प्रॉब्लम होता है तो सर्विस सेंटर कॉल करते हैं तो जेन्युइन लोग आते हैं, उसी कंपनी के जेन्युइन लोग आते हैं उस प्रोडक्ट को चेक करने के लिए। लेकिन जो अभी ये जो लॉयड स्टेलर का एसी खरीदे हैं, या कोई सा भी प्रोडक्ट खरीदिएगा ना आप, तो लोकल बंदा आएगा, कोई इंजीनियर नहीं रहेगा, लोकल बंदा रहेगा जो नॉर्मल काम जानता है, वही बंदा आके चेक करके जाएगा। तो अभी हमको दोस्तों बहुत सारा यूट्यूब में काम करना है, बहुत सारा वीडियो मेरा पेंडिंग पड़ा हुआ है, बहुत सारा वर्क करते हैं अपने रूम में। तभी बुलाएंगे, खोलेंगे, उनसे नहीं बनेगा, फिर आधा थोड़ा छोड़ के चल जाएंगे, फिर दूसरा मिस्त्री आएगा, टेक्नीशियन आएगा, फिर आधा थोड़ा काम करेगा, फिर चल जाएगा। एक केस में ऐसा हुआ है, ठीक है। तो वही भाई हमको बताया कि भाई क्या इसका उपाय किया जाए। तो सोचे क्यों ना थोड़ा लॉयड कंपनी को टैग किया जाए, लॉयड स्टेलर एसी की जो कंपनी है उसको टैग किया जाए, बना के दिखाया जाए कि इस एसी में क्या प्रॉब्लम हो रहा है, क्या प्रॉब्लम एक आम यूज़र को फेस करना पड़ रहा है, समझें। तो दोस्तों देखिए दिखावे में मत जाइए, बढ़िया कंपनी का लीजिएगा, LG का लीजिएगा, वोल्टास का लीजिएगा। मतलब इतना जानते हैं एसी में प्रॉब्लम आना तो एक स्वाभाविक बात है, लेकिन इतना महंगा एसी में इस टाइप का प्रॉब्लम इतना जल्दी आ जाना, ये किस हद तक सही है आप ही बताइए। क्या आप लोग मेरी बात से सहमत हैं? बताइए। तो तब से दोस्तों इस प्रॉब्लम से हम 1 महीना से इस प्रॉब्लम से हम जूझ रहे हैं, लेकिन वीडियो बनाने का समय नहीं मिल रहा था, दूसरे काम में फंसे हुए थे। तो इतना इरिटेट कर रहा है, हम आप लोग को दिखाते हैं। देखिए फ़ैन का स्पीड देखिए, एकदम 1 नंबर में है। 1 नंबर मतलब साइलेंट होता है, 1 नंबर में है। जैसे ही हम स्पीड बढ़ाएंगे, फ़ैन का स्पीड बढ़ाएंगे, साउंड बंद हो जाएगा, और भी ज़्यादा हल्का सा बढ़ गया। सुन रहे हैं ना? सुनिए, अब और बढ़ा रहे हैं।
पहले इतना बढ़ाते थे तो बंद हो जाता था इसका साउंड, लेकिन अभी बंद नहीं हो रहा है, हल्का हल्का अभी भी आ रहा है। चलिए इसको थोड़ा टर्बो मोड में करते हैं। दोस्तों टर्बो मोड में करने के बाद भी अब जाके इसका आवाज़ तो साइलेंट हुआ है, या यूँ कहें तो अभी भी हल्का हल्का आ रहा है। चलिए थोड़ा इसका स्विंग को ऊपर करते हैं। नहीं, इसका साउंड अभी भी कम नहीं हुआ। अब देखिए फ़ैन का स्पीड हम कम करते हैं। देखिए कितना घटिया तरीके से आवाज़ कर रहा है। इतना महंगा एसी दोस्तों लेके क्या फ़ायदा। 2-3 महीना में ही हमको ये हाल देखने को इस एसी का मिल रहा है, 52,000 रुपये खर्च करके। लिटरली बता रहे हैं दोस्तों, जो खुद के पैसे से ख़रीदा है ना भाई, खुद के मेहनत के कमाई से जो बंदा ख़रीदा है एसी, वही इस चीज़ का दुख समझ पाएगा। अभी सर्विस सेंटर हमको कॉल करने में भी मतलब अजीब टाइप का लग रहा है कि बंदा लोग तो हमको पता है कैसा आएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों से हम एसी टेक्नीशियन से बात किए हैं, पूछे हैं कि भैया आप लोग कैसे मतलब एसी टेक्नीशियन कैसे बन गए हैं। तो लोग बोल रहे हैं भैया ऐसा कुछ नहीं है, कुछ डिग्री वगैरह की ज़रूरत नहीं है भाई, गर्मी का मौसम में जाइए, वो लोग अपने आप लोग को रख लेंगे। बताइए, तो कुछ इस टाइप से एसी टेक्नीशियन का सिलेक्शन होता है। इंस्टॉल करना सीख जाएंगे, खोलना सीख जाएंगे, बस। दोस्तों ये वाला वीडियो बना के टैग जरूर करेंगे ताकि अच्छा सर्विस हमको थोड़ा मिल सके भाई। और बार बार फ़िल्टर वगैरह हम साफ़ करते रहते हैं प्रॉपर तरीके से। फ़िल्टर वगैरह खोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है।